देख सकते हैं ये असम राइफल का ट्रेनिंग जो दीमापुर के सुखोई में स्थित है। देखो लाइन लगा हुआ है, देखिए यही है सेंटर। देखिए विद्यार्थी सब बैठा हुआ है, देखिए यही है। फिर आर्मी का ट्रक आ रहा है, देखिए आर्मी का ट्रक लाइन लगा हुआ है, बहुत ही बड़ा लंबा लाइन है। और यही सेंटर है दीमापुर के सुखोई सेंटर, जो कर्तव्य स्वागतम लिखा हुआ है यहाँ पर। और यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर जमा हुआ है।